जंगल जमी बचाने के लिए देखिए हम लोग एक एक करके कितना पेड़ लगा दिए। एक एक करके कितना पेड़ लगा दिए। जंगल में ज़मीन बचेगा, मूर्ति का संरक्षण होगा और मिट्टी का रक्षा होगा और वो जो वाटर रिस्टोरेशन होगा। ये प्रक्रिया जारी रखने के लिए हम लोग एक एक करके कितना सारा पौधा लगा दिए जंगल के किनारे किनारे। आप सब लोग देखिए और आपण मैंने भी गोटे गोटे एभली गछ लगातु। ये भविष्य पाई। जय जगन्नाथ।